डेड मोबाइल है। ये खराब आईसी था, जल गया था, तब मैं सेम बोर्ड का आईसी निकाल चुका हूँ दोस्तों। ये है दोस्तों इसका मॉडल नंबर। ये आईसी निकाल चुका हूँ मैं, देख सकते हैं आप। ये आईसी ये मॉडल नंबर का अब ये आईसी चेंज होगा, जिससे डेड मोबाइल ऑन होगा। चलिए दोस्तों आज देखते हैं डेड मोबाइल कैसे ऑन होता है। हल्का सा दोस्त यहाँ पेस्ट लगा लेना। आईसी जहाँ रखेंगे वहाँ हल्का सा एकदम पेस्ट। फिर आईसी को पीछे देख ले सेम पोजीशन में। बराबर दोस्तों रख दें। हाँ दोस्तों मैं बराबर रख चुका हूँ। अब उसके ऊपर दबा के हिट मारना है। ये लग चुका है दोस्तों आईसी। इसको 5 मिनट रहने के बाद साफ करेंगे दोस्तों।